अस्सलाम वालेकुम गाइस, हम अपने गांव जा रहे हैं। मैं मेरे साथ मेरे दोस्त हैं, कज़न्स। हमारा ये अपना भाई गांव है। ये हमारे गांव के लोग तो सैलाब की वजह से मुतासिर हुए हैं शहर सड़कों पे। ये हमारा गांव है मंजू शोरी। बारिशों और सैलाब के पानी से काफ़ी मुतासिर हुआ है, बल्कि सारा इलाका डूब गया है। हम अपने गांव की तरफ जा रहे हैं। ये पानी 2 महीने गुजर जाने के बाद भी अभी तक खड़ा हुआ है, इस सैलाब का पानी। रोडें हैं, ये पुलें जो टूट चुकी हैं पूरी तरह से पानी में। ये देखें घर सारे उड़ रहे हैं। ये रोड टूट के शिकार पानी सारा ये शोरी बैरून है, नसीराबाद रोडों पे ये गांव है। पानी खड़ा हुआ है, घर टूटे हुए हैं, ये सारा कुछ। ये देखिए सारा इलाका मुतासिर हुआ पड़ा है, घर टूट गए सारों के। कोई जगह कोई